وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رائد ويا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأنت الوجوه للحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العزيز الأكرم. اللهم إنك عفو كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. واهدنا إلى سواء السبيل. واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك. اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله العليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا مرضا إلا شفيته ولا كربا إلا نفذته ولا زرا إلا كشفته ولا ميتا إلا رحمته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديتا ولا ابن إلا صدرتا ولا جاهلا إلا علمتا ولا ابن إلا سترتا ولا مبتلا إلا عافيتا ولا مبتلا إلا عافيتا ولا حاجة هي لك إلا قضيتها ويسرتها. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا عماد السماوات والأرض يا قيام السماوات والأرض يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إليك رب فأبدنا وفي علمتنا لك رب فذللنا وفي عين الناس فعاصمنا ومن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى صالح الأخلاق فقدمنا. اللهم ثبتنا على صراط المستقيم. اللهم ثبتنا على صراط المستقيم. اللهم قدمنا على الجهاد في سبيلك. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا دعاة
دعاءً إليك وإلى رسولك. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم عافنا ولا تحرمنا، اللهم عسرنا ولا تعسر علينا، اللهم انكر لنا ولا تنكر علينا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم زينا بزينة الإيمان، اللهم زينا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين، واجعلنا هداة مهتدين. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت، اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم لا تعمنا مكرك، ولا تنسنا ذكرك، ولا تهفك عنا سترك، ولا تجعلنا من الغافلين، ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم استر عوراتنا وعامل روحاتنا، اللهم واقية كواقية الوليد، اللهم تثبيتا كتثبيت موسى عليه السلام. اللهم ارحمنا بترك المعاصي ابدا ما ابقيتنا، وارحمنا اتكلف ما لا يعنينا، وارزقنا حسن النذر فيما يرضيك عنا. اللهم الهمنا مراشد امورنا، وعيذنا من شرور نفوسنا. اللهم اتنا تقواها، انت خير من زكاها، انت وليها مولاها. اللهم حبب الينا الايمان، وحبب الينا القران، وحبب الينا العباده، وزينه في قلوبنا، وكره الينا الكفر والفسوق والنسيان. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من المحسنين، اللهم اجعلنا من المقربين، اللهم اجعلنا من المقربين، اللهم اجعلنا من المخلصين، اللهم اجعلنا من المجاهدين، اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، اللهم اجعلنا من المفلحين، اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم ايد الاسلام على نصارى، وازل الشرك واشعارا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها، واجرنا في الدنيا ودار الاخره. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم انا نسالك العفو والعافيه والفوز في الدنيا والاخره، اللهم انا نسالك الجنه والنجاة من النار، اللهم انا نسالك الجنه والنجاة من النار، اللهم انا نسالك ايمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا وشفاء من كل داء، وشفاء من كل داء. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب السعير، وقنا عذاب سكرات الموت. اللهم انا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب الحشر، ونعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اے اللہ، ہم بڑے مجرم ہیں، ہم بڑے پاپی ہیں، بہت ہی بڑے گنہگار ہیں، اے اللہ ایسے گنہگار ہیں شاید آج تک تیرے دربار میں کوئی ایسا گنہگار حاضر نہ تھا. دن کا کوئی حصہ ایسا نہیں جس میں ہم سے گناہ نہ ہوا، رات کا کوئی حصہ ایسا نہیں جس سے ہم سے گناہ نہ ہوا، بدن کا کوئی حصہ ایسا نہیں جس سے گناہ نہ ہوا. اے اللہ
हमारे गुनाहों को तो हमसे ज्यादा जानता है। अल्लाह किसी की कोई गुनाह ढकी छुपी हुई नहीं है, सबके सामने खुला हुआ है। लेकिन ऐ अल्लाह तू गरीबों का करीब, रहीमों का रहीम, सत्तारों का सत्तार है, गफ्फारों का गफ्फार है। तुझसे बढ़कर कोई रहम करने वाला नहीं, तुझसे बढ़कर कोई माफ करने वाला नहीं, तुझसे बढ़कर कोई मेहरबान नहीं। अल्लाह तू तो ऐसा रहम वाला है, तूने बनी इसराइल के सब कातिल को माफ कर दिया और जन्नत अता फरमा दिया। अल्लाह तू तो बड़ा माफ करने वाला है। अल्लाह इस वक्त हम आपसे अपने लिए, इस पूरे मजमे के लिए, पूरे मजमे के मुतकल्लिमीन के लिए और उनके रिश्तेदारों के लिए और उनके खानदान वालों के लिए और उनके दोस्त अहबाब के लिए, या अल्लाह सबके लिए आपसे मगफिरत की भीख मांगते हैं। अल्लाह सबको माफ फरमा दे, अल्लाह सबको माफ फरमा दे, एक एक फर्द की मगफिरत फरमा दे, उम्मत मोहम्मद की एक एक फर्द की मगफिरत फरमा दे। या अल्लाह तुम सबको अपनी रहमत में दखल दे दे, अल्लाह अपनी रहमत से हमें ठिकाना दे दे, अल्लाह अपनी रहमत से हमें दूर न फरमा। या अल्लाह अपने करम से, या अल्लाह तुम मगफिरत का परवाना हमें दे दे। या अल्लाह, या अल्लाह अपने फजल करम से, या अल्लाह इस मजमे को तो कबूल फरमा दे। आमीन। या अल्लाह सारे आलम के इंसानों पर रहम फरमा दे, सबके आपस में मोहब्बत मोहब्बत पैदा फरमा दे, तमाम मुल्कों में अल्लाह अमन अमान को जिंदा फरमा दे, तमाम किस्म की बलाओं को खत्म फरमा दे, तमाम किस्म की परेशानियों को खत्म फरमा दे, तमाम किस्म की मुसीबतों को खत्म फरमा दे, पूरे आलम को अपनी रहमत की निगाह डाल दे, गजब वाली निगाह को हटा दे, गैर वाली निगाह को हटा दे, गुस्से वाली निगाह को हटा दे, पूरे आलम पर रहम की निगाह डाल दे, ऐसा अपने फज्ल की निगाह डाल दे। या अल्लाह अपने फज्ल करम से हमारे यहाँ जमा होने को कबूल फरमा ले, कहने सुनने वालों को कबूल फरमा ले, या अल्लाह मेहनत करने वालों को कबूल फरमा ले, इंतजाम करने वालों को कबूल फरमा ले, जहाँ जहाँ से मजमा आया है, या अल्लाह उनको, उनके खानदानों को, उनके बीवी बच्चों को, सबको कबूल फरमा ले, सबके घरों में दीन की दाई पैदा फरमा दे, सबके घरों में दीन माहौल कायम फरमा दे, सबके घरों में या अल्लाह 100% नमाज को जिंदा फरमा दे, 100% दीनी को खत्म फरमा दे, हर एक को नेक साले बना दे, दीन का भाई और खादिम बना दे, पूरे आलम के इंसानों में मोहब्बत मोहब्बत पैदा फरमा दे, अदल इंसाफ पैदा फरमा दे, शर्म और हया पैदा फरमा दे, एक दूसरे का खैर खा बना दे, एक दूसरे का हमदर्द बना दे, एक दूसरे की जरूरतों में काम आने वाला बना दे, एक दूसरे की मुसीबतों को खत्म करने वाला बना दे। अल्लाह हर एक के अंदर रहम पैदा फरमा दे, या अल्लाह अपने रहमत का हिस्सा नसीब फरमा दे, या अल्लाह अपने फजल करम से, या अल्लाह हमको दीनदार बना दे, नेक नमाजी परहेजगार बना दे, या अल्लाह अपने फजल करम से हमको दीन का दाई बना दे, अपने रास्ते में निकलने वाला बना दे। या अल्लाह जो लोग तेरे रास्ते में जा रहे हैं, या अल्लाह दीन पर गहरी निगाह डाल दे, रहमत वाली निगाह डाल दे, मोहब्बत वाली निगाह डाल दे, मदद नुसरत वाली निगाह डाल दे, और इन सब जाने वालों को हिदायत दे दे, और इनकी बेहतरीन तरबियत फरमा दे, बेहतरीन तरबियत फरमा दे, इनके साथ इनका रहबर रहनुमा बन जा, इनका मोइन मददगार बन जा, इनके पीछे इनके घरों पर इनका खलीफा बन जा, या अल्लाह इनका खलीफा बन जा, उनका नासिर मददगार बन जा, उनकी जरूरतों का गैब से इंतजाम फरमा, हर लाइन से मदद नुसरत के फैसले फरमा। जिन लोगों ने इरादे किए हैं, 5-5 महीने बैरून के इरादे किए हैं, पैदल जमातों में इरादे किए हैं, अपनी मसूरात के साथ जाने के इरादे किए हैं, बहुत सारे मजमा ने इरादा किया है, इरादा करना तो हमारा काम है, नियत करना तो हमारा काम है, ले जाना तो तेरा काम है, निकलना तो तेरा काम है। या अल्लाह हर एक के निकलने की सबील पैदा फरमा दे, आसानियां पैदा फरमा दे, उनकी जरूरतों का गैब से इंतजाम फरमा दे, सारी रुकावटों को आफियत के साथ खत्म फरमा दे, हर एक को उनके वक्त पर निकलना आसान फरमा दे। या अल्लाह, या अल्लाह ये जितना बड़ा मजमा आया है, या अल्लाह इस पूरे मजमे को तो अपने काम का बना दे, अपने नबी के काम का बना दे।
अरे नबी तो अपने जवान उम्मती के लिए भी रो रहे हैं। ए अल्लाह आज हम अपनी औलादों के लिए नहीं रो रहे, या अल्लाह तुम्हें माफ फरमा दे, अल्लाह ने माफ फरमा दे। दीन की ये मेहनत जो छूट रही है, जिसके छूटने के नतीजे में सारी दुनिया बेहया बन रही है, सारी दुनिया डाकू और चोर बन रही है, सारी दुनिया शराबी बन रही है, या अल्लाह तुम्हारे इस कसूर को माफ कर दे। या अल्लाह हमें इस मेहनत में लगने की तौफीक दे दे, दावत के काम को अपना काम बनाने की तौफीक दे दे, हर हर मुसलमान को इसकी तौफीक अता फरमा दे, पूरे आलम के इंसानों को हिदायत तामा हिदायत आमा नसीब फरमा दे, और तमाम मुसलमानों को हिदायत तामा नसीब फरमा दे। हमारी तमाम मस्जिदों की, मकबरों की, दीनी ठियों मराकिदों की, या अल्लाह तमाम दीनी तहरीकों की और तमाम के तमाम दीनी कामों की, या अल्लाह खुसूसन हरमैन शरीफैन की और एक एक मुसलमान के जान मार आमाल इज्जत आबरू और उनके ईमान और आमाल की, या अल्लाह पूरी पूरी हिफाजत फरमा, पूरी पूरी हिफाजत फरमा, पूरी पूरी हिफाजत फरमा। अल्लाह हमें से हर एक को हजब नसीब फरमा दे, अपने घर की ज्यारत नसीब फरमा दे, बार बार अता फरमा दे। या अल्लाह हमें से हर एक को अल्लाह अपना ताल्लुक नसीब फरमा दे, हमारे दिल में ईमान कामिल दाखिल फरमा दे, ईमान सादिक दाखिल फरमा दे, हमारे दिल से हर गैर को निकाल दे, या अल्लाह अपनी जात को दाखिल फरमा दे, अपनी जात से होने का और बनने का अल्लाह यकीन पैदा फरमा दे, अपनी कुदरत से सब कुछ का यकीन पैदा फरमा दे, हमें ईमान पर साबित कदम फरमा दे, हमें इस्लाम पर इस्तेकामत नसीब फरमा दे, या अल्लाह पूरे मजलिस को कबूल फरमा दे, जैसे था हकीकत के साथ हमारी जिंदगियों में जिंदा फरमा दे, हमारी जिंदगियों में जिंदा फरमा दे। या अल्लाह घर घर में इल्म के हल्के होने लगे, मस्जिदों में इल्म के हल्के होने लगे, इसके गैर से सूरत और शक्ल पैदा फरमा दे। हमारे जितने उलमाए किराम इस जमीन पर मौजूद हैं, सबकी उम्रों में बरकत पैदा फरमा दे, सबको सेहत कुव्वत आफियत नसीब फरमा दे, और पूरी की पूरी उम्मत मोहम्मदिया को अपने अपने उलमा से इस जमाने की राहों पर आसान कर दे। या इस्तेफादे के दरवाजे खोल दे, आसान सहूलत के साथ हमें अपना इल्म नसीब फरमा दे, अपने नबी का सच्चा तरीका कामयाबी वाला तरीका नसीब फरमा दे, सुन्नतों के तमाम की तौफीक अता फरमा दे, और सुन्नतों पर जिंदगी लाना और गुजारना आसान फरमा दे। या अल्लाह हमारी तमाम मुश्किलात को दूर फरमा दे। जितने लोग इस मजमे में हैं, जिन लोगों ने हमसे दुआओं के लिए कहा है या लिखा है या मुतवक्के हैं या चाहते हैं लेकिन नहीं कह सके हैं, या अल्लाह इन सब की जायज मुरादों को पूरा फरमा दे। हमारी इस मजमे की सबसे बड़ी हाजत और जरूरत ये है, या अल्लाह तुम सबसे राजी हो जा और हमें फिर राजी फरमा दे। या अल्लाह हमारी और इस मजमे की सबसे बड़ी जरूरत ये है, तू हमको हिदायत दे, हमारी नस्बत के लिए हिदायत का फैसला फरमा दे, या अल्लाह हिदायत वाली जिंदगी नसीब फरमा दे। या अल्लाह हमारी सबसे बड़ी हाजत और जरूरत है इसको भी पूरा फरमा दे, और जो हमारी इंसानी जरूरतें हैं खाने की, पीने की, मकान की, शादी की, ब्याह की, लखा और हर चीज की, या अल्लाह इसको भी अपने कर्म से पूरा फरमा दे। या अल्लाह हर एक को हर एक की मकाजी खत्म फरमा दे, या अल्लाह हर एक को सही जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा दे। जितने तेरे बंदे बीमार हैं, या अल्लाह कैंसर में मुब्तला है, या अल्लाह पेट के मर्ज में मुब्तला है, या अल्लाह टीबी के मरीज है, और पैर के मरीज है, या अल्लाह सबका ठीक करने वाला तू है। अस्पताल वाले ठीक नहीं कर सकते, सारी दुनिया के डॉक्टर मिलकर ठीक नहीं कर सकते, तू चाहेगा तो ठीक होंगे। अल्लाह अपना करम फरमा दे, सारे मरीजों को सेहत कामिला आजला मुस्तमिर्रा दायमा नसीब फरमा दे, हर एक के दुख दर्द तकलीफ को अपने करम से दूर फरमा दे। या अल्लाह जिनके लड़के लड़कियां जवान हो चुके हैं उनकी शादियों का गैर से इंतजाम फरमा दे, जिनको तूने औलादें दी हैं, या अल्लाह उनकी औलादों को नेक साले दीन का दाई और खादिम बना दे, और जिनको तूने औलादें नहीं दी, 8-8 साल शादी हो गया, 10-10 साल शादी हो गया, अल्लाह तेरे खानदान में औलाद की कहां कमी, अल्लाह फीद औलाद देता है, कोई औलाद नहीं देता और न दे सकता है। ए मालिक तूने तूने अगर तूने अगर जकरिया अलैहिस्सलाम को
बुढ़ापे की हालत में औलाद दिया, बाद औरत से औलाद दिया। अल्लाह तुझे बड़ी कुदरत वाला है, जितने भी औलाद हैं उन सबको औलाद नसीब फरमा दे, नेक साले अदा फरमा दे, जल्द से जल्द अदा फरमा दे। या अल्लाह हर एक की औलाद को औलाद नसीब कर दे। या अल्लाह अपने फजल करम से जो परेशान हाल है उनकी परेशानी को दूर फरमा दे, जिनके कारोबार उतर गए हैं उनको हलाल पाक तैयब रोजी नसीब फरमा दे, और उनके कारोबार के लिए सहूलतें पैदा फरमा दे। या अल्लाह अपने फजल करम से या अल्लाह इस पूरे मजमे को कबूल फरमा दे। या अल्लाह जहाँ जहाँ से मजमा गुजरे और जो हवाएं उनके जिस्म से टकराएं उन हवाओं में हिदायत कर दे। या अल्लाह हिदायत कर दे, जहाँ जहाँ वह हवाएं जाए वहाँ भगवानों को हिदायत दे दे। या अल्लाह हिदायत दे दे, तो बड़ी कुदरत वाला खुदा है, तेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है। या अल्लाह इस वक्त सारा आलम परेशान है, किसी की जान माल महफूज और इज्जत तक महफूज नहीं। घबरा चलते हुए घबराते हुए या अल्लाह सबकी परेशानियां दूर कर दे। या अल्लाह दहशतगर्दी को खत्म फरमा दे, अमन अमान को जिंदा फरमा दे। या अल्लाह अमन अमान को जिंदा फरमा दे, अदल और इंसाफ को जिंदा फरमा दे, जालिमों को जुल्म से रोक दे, मजलूमीन की हिमायत मदद फरमा दे, मजलूमीन की हिमायत मदद फरमा दे। हमारे सफर को हजर को कबूल फरमा दे। हमारे बुजुर्ग जो दुनिया से जा चुके हैं जिनसे हमें ये दौलत मिली है, या अल्लाह उनकी खबरों को नूर से भर दे, उनकी मगफरत फरमा दे, उनके दर्जात बुलंद फरमा दे, हम सब की तरफ से उनकी शान के मुताबिक सदाए खैर अता फरमा दे। और हमारे अकाबी इस वक्त जो मौजूद हैं, खुसूसन हमारे हजरत मौलाना साहब साहब दामर तका तो उनको ए अल्लाह तू उनकी उम्रों मदर कर दे, उनको सेहत खुद आपके नसीब फरमा दे, हर लाइन से तू उनकी हिफाजत फरमा, तू उनकी मदद फरमा। या अल्लाह तू उनकी मदद फरमा हर लाइन से, अल्लाह तू खैर का फैसला फरमा, शर और फितन से तू हिफाजत फरमा। या अल्लाह अपने फजल करम से हमारे जितने अकाबिर इस वक्त दुनिया में मौजूद हैं, जिनका होना इस आलम के लिए रहमत और बरकत है, जिनसे दीन का काम हो रहा है, या अल्लाह उन सब की हिफाजत फरमा और उन सबको सेहत कुवत नसीब फरमा और उन सब की उम्रों में बरकत नसीब फरमा और ताबे हमारे सरों पर कायम और दायर फरमा और उनके सयूद बरकात से आलम या अल्लाह पूरे आलम को अल्लाह तो पहुंचा दे और फैज नसीब फरमा दे। दादा जब तो दुनिया में रखे दीन की मेहनत से मजबूर फरमा, जिस वक्त दुनिया से जाने को आए कमारी ईमान के साथ तो हमारा खात्मा फरमा, सुए खाब के सवारी इबादत फरमा, बस खात्मा हम सब की मुकद्दर फरमा, सकरा से मौत खबरा से मौत में हमारी आयत फरमा। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह अपने फजल से हमारी दुआओं को कबूल। या अल्लाह जो मांगने से रह गया वो भी अता फरमा, जो मांगा वो भी अता फरमा, जो मांगना नहीं चाहिए था तेरे नजदीक मांगना जरूरी था, या अल्लाह वो भी अपने कर्म से अता फरमा दे। या अल्लाह अपने कर्म से अता फरमा दे, हमारी स्तुति बुरी दुआ को अपने फजल कर्म से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं के सदके में, आपकी मेहनत के सदके में, आपकी कुर्बानियों के सदके में, आपके मुजाहिदे और तकलीफों के उठाने के सदके में, या अल्लाह इस पूरी इस दुआ को अपने फजल करम से कबूल फरमा। रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंत समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंत तव्वाबुर रहीम, व सल्लल्लाहु तबारक व तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।